in the world. And these are just a few samples, if you see, of the bulletproof jackets. But once we put a strap on this, then this helmet can take on AK-47 also. So ये पोलारिस का स्पोर्ट्समैन मॉडल है. ये केदारनाथ जब हमारा ट्रेजेडी हुई थी उसमें काफ़ी इसने काफ़ी मदद किया था. हम इंडियन आर्मी के लिए मोर्चास वगैरह बनाते हैं, डिज़ाइन करते हैं. नॉर्मल ये डिपार्टमेंट के अंदर लगता है ऑफिस में. हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल. आज हम एक बार फिर से आ गए हैं प्रगति मैदान एक नए एक्सपो के साथ, इंडिया इंटरनेशनल सिक्योरिटी एक्सपो में. तो इस एक्सपो की मैं आपको टिकट टाइमिंग्स बताते हुए सारी इन्फॉर्मेशन दूंगा, तो इस वीडियो को एंड तक देखना और साथ ही चैनल के सपोर्ट के लिए सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दिल्ली NCR में नई नई जगह के बारे में जानने के लिए. टाइमिंग्स की बात करें तो सिक्योरिटी एक्सपो की टाइमिंग्स मॉर्निंग 10 AM टू इवनिंग 6 PM है. उसके अलावा आपको प्रगति मैदान के गेट नंबर 10 और गेट नंबर 4 से अंदर आना होगा. तो आप जैसी गेट से अंदर आएंगे आपको फ्री टिकट दे दी जाएगी, और जैसी आप थोड़ा और अंदर आएंगे आपको फ्री शटल सर्विस मिल जाएगी जो कि आपको एग्जीबिशन हॉल तक छोड़ देगी. हेलो, आई एम मेजर जनरल अनिल ओबेरॉय एंड आई एम द प्रेसिडेंट डिफेंस ऑफ SMPP ग्रुप ऑफ कंपनीज. Over here today we are displaying products of basically two companies of SMPP. One is the SMPP Private Limited and the second is SMPP Ammunition Private Limited. We use bulletproof jackets and we have recently supplied 186,000 bulletproof jackets to the Indian Ammunition. Basically, if you see behind me, this is the we'll be the first private company to be manufacturing this ammunition. I'll just take you to this ammunition. This is the ammunition of 155mm guns, and this ammunition so far was being produced only by the Ordnance factory, but now this is going to be produced for the first time by any private company, and we are going to produce this ammunition in Himachal Pradesh, where we already acquired 800 acres of land. The construction work has started and we are going to produce state of the art ammunition. This ammunition is going to be now I'll take you to one of other products, that is the bullet proof jackets, which I already mentioned that we have supplied 186,000 bulletproof jackets to the Indian Army, the largest order of its kind anywhere in the world. And these are just a few samples, if you see, of the bulletproof jackets that we have displayed over here. And since we are the manufacturers of the raw material, we are the only one in India who is producing boron carbide. Boron carbide is a technology which is a material which is the hardest and the lightest material in the world for the production of bulletproofing material. Right, Shiva? Now I'll take you to some other products, and which I promise to show you some exclusive products which are not being produced by any company in the world. I'll take you to the helmets line that you see. Now you see the special quality of these helmets is that these helmets can take on a bullet of AK-47 hard steel core. If you see, all terrorist militants or your opposing forces today are using AK-47 bullets, and hard steel core is the deadliest bullet. All the helmets which are in various armies of the world today are protecting against only a pistol ammunition, the 9mm pistol ammunition, and most of the fatal casualties are being caused when the bullet hits the head of a soldier or the face of a soldier. The only helmet which can protect a soldier from a hit on the head is this helmet, which is produced by SMPP Private Limited. Now what we have done is we have made some modification, if you see, so that the old inventory of the army does not go waste, because this lower shell can take only 9mm. But once we put a strap on this, then this helmet can take on AK-47 also. So it is either a strap-on combination or a built-in combination, or a built-in also. So depending what the customer wants. So this is one exclusivity of our company, and it is going to various countries. It is going to some of the special forces. They are also buying this. Then we have got these bulletproof plates of various sizes. These are used for bulletproof jackets. These are the ones which are giving you actually the protection. So these are the ceramic jacket plates. These are made from boron carbide, and boron carbide is being produced only by five countries
or five companies in the world. Three are in USA, one in Germany, and we are the fifth one. And these, when you see level four means it will take on even the armor-piercing ammunition round, armor-piercing, the deadliest. And then level three, level 3A, level five. So depending on whatever type of protection which is required against whichever weapon the protection is required, that type of protection will be given. This is a shield. This is a shield which is being carried like a briefcase, but it's a bulletproof shield. But with the press of a button, you will see this will become a complete shield, and any VIP is to be protected. This will protect the VIP. So, Shiva, this is how we have. In short, this is what I can tell you, that most of our products, this is one helmet. This is again the latest version of the helmet, which can take on AK-47, our steel core. And this is the lightest helmet and the strongest helmet in the world. As I mentioned to you, we do armoring of helicopters and also of the aircraft. This armoring we are doing of HAL helicopters. So HAL, we have got the contract for armoring 600 helicopters of HAL, Hindustan Aeronautics Limited, for the next 10 years. Besides this, we have got contracts of armoring of helicopters of to all countries all across the world, and we are at the pinnacle of success with the motto given to us by our Honorable Prime Minister. Thank you. My name is Siddhant. I'm from Army Sales. This is our stall right here. We basically deal with police and paramilitary forces of India. And the categories that we deal in are uniform items, flags, then we have mementos and trophies. Ye hamare mementos hain kuch. This is Delhi Police memento. That's a CISF memento, that's ITBP memento, we have stick right there. These are given to high ranking officers. So basically, कोई भी अगर battalion है, तो उसमें कोई नया commandant आता है, DG या IG आता है, DG आता है, कोई भी आता है, तो उनको हम ये बना के देते हैं. इसमें नाम, हर बार जब नया आता है, तो एक नया नाम का stick ring इसमें जुड़ जाता है. इस स्टिक में सो दैट्स व्हाट कैप्स आइटम्स होती हैं. बेसिकली ये जो काम होता है ये सारा जरी का होता है, हैंड जरी, मशीन जरी. तो ये सारी कैप्स है, राइट? राइट, मिनियन कैप्स, राइट राइट. एंड ये झंडे होते हैं, दीज आर कॉल्ड डिपार्टमेंटल फ्लैग्स, बिकॉज ये डिपार्टमेंट्स में लगते हैं. जैसे ITBP का है, ये डिपार्टमेंट के अंदर लगता है, ऑफिसेज में, ऑफिसर्स के, या फिर उस प्रेमिसेस में जहाँ पे उनकी बटालियन है. दीज आर ऑल ब्रास, दिस इज़ ऑल ब्रास. नीचे भी आप देखेंगे, ये सब क्वार्टर गार्ड की आइटम्स होती हैं, ये सब सजाने की आइटम्स होती हैं बटालियंस को, उन एरियाज को. एंड यहाँ पे ये सारी यूनिफॉर्म आइटम्स का पार्ट है. फॉर एग्ज़ाम्पल राइट हेयर यू कैन सी स्कार्फ, डिफरेंट काइंड ऑफ स्कार्फ्स. ये कमरबंद एंड उसके साइड पल्लू होते हैं, ये सारे सेरेमोनियल ड्रेसेस का पार्ट है. ये बैजेस हैं, हैंड जरी, मशीन जरी के, डिफरेंट काइंड ऑफ नेम प्लेट्स एंड एवरीथिंग. और ये सारी ट्रॉफीज हैं, ये सारी ट्रॉफीज हैं. सो माय नेम इज सिद्धांत एंड आई एम फ्रॉम आर्मी सेल्स. माय मोबाइल नंबर इज 9873003142. And you can contact me on this number if you have any kind of requirement regarding these products that I do. मैं दिलेश रस्तोगी हूँ, मैं RK Security Solution से बात कर रहा हूँ. हमारा मेन एम ये है कि हम ये चाह रहे हैं कि हिंदुस्तान की जो डिफेंस फोर्सेज, पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं, उनके पास जो वर्ल्ड में बेस्ट अवेलेबल सोल्यूशन है, हम उनको दें. ये हमारा मेन मोटो है. यहाँ पर इस एग्जीबिशन में हमने ये पोलारिस ब्रांड की गाड़ियाँ, ऑफ रोड व्हीकल हैं, जो कि USA ब्रांड है, जो पोर्टेबल डिफेंस सॉल्यूशन देता है बैलिस्टिक प्रोटेक्शन के लिए, राइट. जैसे आपके
डिफेंस के अंदर जो पैरीमीटर प्रोटेक्शन होता है, ये टेम्परेरी सॉल्यूशन है। जैसे आपका परमानेंट वॉल नहीं चाहिए, राइट? फॉर एग्जांपल ये आपका ये डिफेंस एस्टेब्लिशमेंट है, आप कैंप लगा रहे हो, टेम्परेरी कैंप लगा रहे हो, तो ये मैकाफेरी सॉल्यूशन जो है ये आपको टेम्परेरी प्रोटेक्शन देता है, जो कि आप इसको 10 दिन 15 दिन 20 दिन जो भी रिक्वायरमेंट हो आप इसको खाली कर सकते हो, पोर्टेबल है और इसको कहीं दूसरी जगह भी लगा सकते हो। इसमें आप इसकी पैरामेट्रिक फेंसिंग जैसे 10 फीट तक ऊपर तक जा सकती है। इसमें स्मॉल आर्म्स के फायर, पिस्टल फायर, LMGs, ये इसकी बहुत प्रोडक्शन देती है। ये हमने ये दिखाया, ये हेलीपैड लाइट्स का है, राइट? इसका बेसिक एम क्या है कि अभी देखेगा आता है सर, ये जैसे एयरफील्ड में, स्पेशली एयरफील्ड में जब हम ऊपर से नीचे लैंड करते हैं, राइट? सर्च ऑपरेशन में, तो ये वहाँ पे बेसिकली उनको लैंड करने में सहायता देता है, ठीक है? ये जो है ये एक्सपोजर डिटेक्टर्स है, लाइक कहीं टेररिस्ट आ गए हों या कुछ भी आ गए हो, तो आपको इसको जैसे हम एयरपोर्ट पे स्कैन करते हैं कि कोई आइटम कहीं कुछ कोई एक्सप्लोजिव तो नहीं ले जा रहा है, तो उसमें क्या करते हैं, जैसे ये अलग अलग कार्ड्स होते हैं, ठीक है? हम उसको स्कैन कर लेते हैं, इसे स्कैन करके जैसे यहाँ पे कुछ किसी ने कुछ छेड़ा है, तो ऐसे करके हम इसके अंदर वो करते हैं और फिर यहाँ पर रीडिंग आ जाती है कि यहाँ पर ये एक्सप्लोजिव है या नहीं, डिटेक्ट कर लेता है, बिल्कुल एकदम डिटेक्ट कर देता है। और फिर इसका ये USB के अंदर ट्रांसफर करके हम इसके प्रिंट आउट भी ले सकते हैं, ये भी कर सकते हैं। ये पोलारिस का स्पोर्ट्समैन मॉडल है, ये केदारनाथ जब हमारा केदारनाथ ट्रेजेडी हुई थी उसमें काफ़ी इसने काफ़ी मदद किया था, केदारनाथ ट्रेजेडी में काफ़ी ज़्यादा काम इस व्हीकल ने मदद की थी, इसके रेस्क्यू ऑपरेशन में काम किया था। ओके, तो ये हमारे DIG साहब हैं वहाँ पे, इस समय ये उसके बारे में ब्रीफ कर रहे हैं, ठीक है? इसमें क्या है कि ये इतने पानी तक, मतलब 3.5-4 फीट तक पानी हो उसमें भी आराम से गाड़ी चलती है। अच्छा, कोई बालू हो, स्लश हो, मड हो, उसमें भी गाड़ी आराम से चलती है। उस वाले वेरियंट में सिर्फ 2 आदमी बैठ सकते हैं, इसमें आप आराम से 4-6 आदमी बैठा सकते हैं। और इसके अंदर जो मतलब सामान ले जाने की जो टूल बैट बॉक्स है वो काफ़ी ज़्यादा है। उसकी जैसे आपकी उसके जो हाउस पावर थी उसकी 43 हाउस पावर है, इसकी हाउस पावर 80 के करीब है। हाँ, इसमें 6 आदमी बैठ सकते हैं। इसके बेनिफिट्स क्या हैं, एडवांटेज बेनिफिट क्या है? एक तो इसकी हाउस पावर ज़्यादा है, हाउस पावर करीब इसके 80 के करीब है, और ज़्यादा पावरफुल इंजन है, ज़्यादा लोग बैठ सकते हैं, ज़्यादा सामान कैरी कर सकते हैं। स्पीड कितनी होगी इसकी? स्पीड ऑफ रोड उसमें मतलब कहीं पत्थर, मिट्टी, पानी आराम से ये 45-50 आराम से ले जाती है। हेलो, माय नेम इज़ राहुल सिंह, माय कंपनी नेम इज़ भारत वायर मैश, और हम इंडियन आर्मी के लिए मोर्चास वगैरह बनाते हैं, डिज़ाइन करते हैं। नॉर्मली बेसिकली जैसे पुराने टाइम पे हमारा होता था, इंडियन आर्मी के पास इतना डिफेंस नहीं होता था, उनके पास सैंड बैग्स के नॉर्मल मोर्चे होते थे, वो होते थे। तो अब हमने न्यू डिज़ाइन किया हुआ है, ये मोर्चा वेल्ड मैश से डिज़ाइन किया गया है। अब जैसे आप बुलेट के राउंड इसमें फायर करते हैं, इसमें फायर होने के बाद जो मटेरियल है वो बाहर नहीं आएगा, और जो अंदर सोल्जर है उसकी प्रोटेक्शन ज़्यादा अच्छे तरीके से हो सकती है। जो इसमें कपड़ा यूज़ किया गया है ये नॉर्मल कपड़ा नहीं है, ये पॉलीप्रोपलिन फाइबर है, और ये UV प्रोटेक्टिव है, 5 साल की लाइफ है इसकी।
नॉर्मली इस बंकर की लाइफ 10 ईयर्स की है, 10 ईयर्स तक इस बंकर को कुछ नहीं होता नॉर्मली जो इंडियन ये वाला जो बंकर है ये नॉर्मली जो इंडियन आर्मी के सोल्जर्स हैं जैसे ऐसे एरियाज में जाते हैं जहाँ पहाड़ी इलाका जहाँ पे व्हीकल्स वगैरह अरेंज नहीं हो सकती, वहाँ पे उनको अपनी पीठ पे बंकर्स को उठा के लेके जाना पड़ता है। इसलिए हमने ये डिज़ाइन किया है। इस पूरे बंकर की जो वेट है अप्रॉक्स 15 kg है। नॉर्मली एक सोल्जर के लिए 15-30 kg आराम से उठा के ले जा सकता हो, तो 15 kg में पूरा बंकर रेडी हो जाता आपका। बाकी हम फेंसिंग बनाते हैं जो ये है नॉर्मली आपके स्मार्ट सिटी फेंस जो नॉर्मली अभी काफ़ी रिसेंटली यूज़ हो रही है, और उसके बाद ये आती है एंटी क्लैम्प फेंस। इस पे नॉर्मली ऊपर चढ़ना वगैरह बहुत मुश्किल हो जाता है। ये आपकी बेसिकली यूज़ होती है इंडियन आर्मी वगैरह ये यूज़ कर रही है। और उसके बाद आ जाते हैं हमारे बास्केट्स, ये हैं आपकी ये जो वॉल्स नॉर्मली आप वॉल्स बनाते हैं। अब कहीं कहीं जैसे आपके लोकेशन में आर्मी के लोकेशन में होता है उनको कुछ टाइम के लिए वॉल्स की रिक्वायरमेंट है और कुछ टाइम बाद उनको यहाँ से शिफ्ट करना है, उस केस में आप इसकी नॉर्मली पिन निकालेंगे, मटेरियल आपका सारा बाहर निकल जाएगा और आपको इस वॉल को कैरी करके किसी दूसरी लोकेशन में ले जा सकते हैं। हमारे इसके रिकॉर्डिंग अगर कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है 9622006868। हेलो हेलो सर, मेरा नाम अमन है, मैं एसेंटेक लाइटिंग सॉल्यूशन से बात कर रहा हूँ। एक्चुअली हम LED लाइट्स में डील करते हैं, हमारी कंप्लीट लाइटिंग सॉल्यूशन LED में डील करती है। कुछ हमारे प्रोडक्ट्स हैं जैसे कि जो अभी यहाँ डिफेंस में काम कर रहे हैं वो है ये रिमोट एरिया लाइटिंग सिस्टम। ये बेसिकली हम 3 मॉडल्स में बनाते हैं, 1 pole, 2 pole और 4 pole। जो बेसिकली ये हमारे 4 pole में है, इसमें हमने बैटरी, ये हमारी रिचार्जेबल है और इसमें बैटरी बैकअप भी है जो हमारी 8 hours तक चल जाती है। दूसरी हमारी रिवॉल्विंग सर्च लाइट है, ये हमारी रिमोट एरियल रिवॉल्विंग सर्च लाइट है जो हमारी रिमोट से भी कंट्रोल होती है। और दूसरी चीज़ इसमें क्या है, ये आपकी 700 मीटर तक इजीली कवरेबल कर जाती है। अगर आप इस लाइट को कहीं पर भी यूज़ करते हैं तो ये आपको 700-800 मीटर तक कर जाती है। आफ्टर द इंस्टॉलेशन ये जो इसका प्राइस पड़ता है वो 1.5 lakh रुपीज़ पड़ता है। तीसरी हमारी ये सेम मैनुअल में ही है, जैसे रिमोट्स में है ये भी मैनुअल में 360 डिग्री रोटेबल है, इसलिए आप कहीं पर भी लेके जा सकते हैं। ट्राइपॉड स्टैंड के साथ है, उसी में ही हमारे साथ ये हमारी रिवॉल्विंग रिमोट एरिया लाइटिंग सिस्टम है। डेट व्हीकल माउंटेड दिस वन व्हीकल माउंटेड रिमोट एरिया लाइटिंग सिस्टम। इसमें क्या है, आपकी जैसे गाड़ी वगैरह में, जैसे पुलिस वगैरह में आप डील करते हैं तो उसमें आपका गाड़ी के ऊपर लगाने का काम आती है, जहाँ हमारे नाइट एरियाज़ में पेट्रोलिंग वगैरह के लिए काम आती है या फिर डिफेंस वगैरह में काम आती है, तो उसके लिए हमारी ये लाइट होती है। और 1 kilometer तक इसकी डिस्टेंस है। यह हमारी फिर पोर्टेबल हाइब्रिड लाइट है जो आपकी बोट्स वगैरह में, जैसे अभी नवल डॉकयार्ड में भी हमने सप्लाई करी है ना, तो वहाँ पर हमारी ये आती है। उसके बाद यह हमारा है AC जेनसेट, एमरजेंसी लाइट विद AC जेनसेट, जो इसकी हाइट है वो 27 फीट तक जा सकती है। इसमें हमने अभी 1000 वॉट की हम इसमें LED यूज़ कर रहे हैं, 4 इसमें 250 वॉट ईच लाइट। ये मैनुअली आप ऊपर नीचे इससे कर सकते हैं, मैनुअली से ऊपर नीचे कर सकते हैं विद इसके AC जेनसेट इसमें यूज़ कर रहे हैं। अगर आप 5 kW तक इसमें यूज़ करते हैं तो ये आपका डीजल भी यूज़ होता है, अगर उससे ऊपर की लेते हैं तो आपके इसमें पेट्रोल यूज़ होता है। और इसका जो आप इसे AC से भी चल कर सकते हैं और DC से भी कर सकते हैं। दिस इज़ ऑल अबाउट द डिफेंस। इसके अलावा अपना मोबाइल नंबर शेयर करना चाहेंगे जो भी इसके रिगार्डिंग आपको कॉन्टैक्ट करना चाहेंगे। अगर आपको इसमें कोई भी रिक्वायरमेंट है या कोई भी स्पेसिफिकेशन की आपको कोई रिक्वायरमेंट है तो आपको कॉन्टैक्ट कर सकते हैं 9958984487। माई नेम इज़ अमन, थैंक यू। ओलनेट कम्युनिकेशन है, सेटेलाइट बेस्ड कम्युनिकेशन है, जिसमें हम सैटेलाइट को यूज कर रहे हैं कम्युनिकेशन के लिए। पुलिस नेटवर्क है, पुलिस कम्युनिकेशन ऑल ओवर इंडिया, जो पुलिस ऑर्गेनाइजेशन हैं वो इसको कोऑर्डिनेशन के लिए, कम्युनिकेशन के लिए यूज करते हैं। यस, दैट्स ऑल। दिस ये HFI कॉम सेट है सर, 100 वाट कंटेन 500 चैनल और कम्युनिकेशन फॉर लॉन्ग डिस्टेंस के कम्युनिकेशन के लिए ये सेट हमारे पास हमने रखा है। बहुत
दूर से अगर कम्युनिकेशन करनी है तो दूर दराज के, हाँ ये एचएफ कम्युनिकेशन में लॉन्ग डिस्टेंस को ये कवर करता है। हम इसमें ब्रॉडबैंड एंटीना यूज़ कर रहे हैं और इससे हम कम्युनिकेशन करते हैं। हेलो सर, आपके पास क्या, आप क्या प्रेजेंट कर रहे हैं? सर दिस इज ए यूएचएफ हैंड हेल्ड एंड स्टैटिक। किस यूज़ में आता है सर ये? बात बात करने के लिए। अच्छा, कम्युनिकेशन पर्पस के लिए है। ये है शॉर्ट डिस्टेंस के लिए वाकी टाकी, और दिस वन इज ए स्टैटिक 25 वाट्स। हाँ, दिस इज ए लाइन ऑफ साइट कम्युनिकेशन। इफ लाइन इज क्लियर दैट कैन कवर मोर देन 25 किलोमीटर कम्युनिकेशन इजीली, और दैट आर ऑपरेट ऑन 12 वोल्ट बैटरी। नमस्कार, मैं एम के लायक DCBW से हूँ। ये BHF सेट है, ये लोइस कम्युनिकेशन के लिए स्टैटिक सेट है। बहुत आर कम्युनिकेशन बेस्ड है ये भी लॉन्ग डिस्टेंस के लिए नहीं है, ये शॉर्ट डिस्टेंस कम्युनिकेशन है। ये यार डिस्टेंस अप टू 25 किलोमीटर, 25 किलोमीटर तक का यार डिस्टेंस कवर करता है, और इसी से जुड़ा हुआ ये हैंड हेल्ड सेट है। इसको वाकी टोकी भी बोला जाता है। इसका